हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी स्वीट कॉर्न चिली। इसको बनाते ही मुंह में पानी आ जाती है और कुछ खाने की इच्छा हो तो बना ले। शाम के समय 2 मिनट में बन के रेडी हो जाता है। बहुत ही खाने में डिलीशियस भी लगती है, देखने में भी बहुत टेस्टी और यम्मी लगती है। आइए हम बनाने चलते हैं। स्वीट कॉर्न लिया है और कटी प्याज, हरी मिर्च, टमाटर और धनिया पत्ता। इसमें मैं थोड़ा मीट मसाला का प्रयोग करूँगी। मैंने गैस पे पैन रख दिया हो, उसमें तेल रख दूँगी। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया हुआ है, अब इसमें मैं जीरा, 2 जीरा डाल दूँगी। इसको अच्छे से पकने देते हैं। एक हरी मिर्च एक ही प्रयोग इसलिए किया है क्योंकि बहुत तीखा है, और प्याज दोनों डाल के बस 2 मिनट के लिए फ्राई कर देंगे। ज़्यादा इसको गलाए नहीं प्याज को। अब मैं टमाटर मिक्स करूँगी, इसको भी गलने देते हैं। जब ये थोड़ा सा गल जाएगी, अब इसमें मैं नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार। ये थोड़ा थोड़ा गल चुका है। अब इसमें मैं डालूँगी स्वीट कॉर्न। ये डाल के इसको पूरे स्वीट कॉर्न को डाल दूँगी। स्वीट कॉर्न को हम उबाले नहीं हैं क्योंकि ये अभी ज़्यादा हार्ड नहीं है, सॉफ्ट है स्वीट कॉर्न। उसमें मीट मसाला डाल देंगे, इसका टेस्ट अलग ही आ जाता है। इसको अच्छे से मिला के इसको, अब इसमें मैं धनिया पत्ता डाल दूँगी थोड़ा सा, इसका फ्लेवर आ जाए इसमें। इसको 2 मिनट के लिए ढक देंगे। गैस को कम कर देते हैं। देखिए कितना अच्छा बन गया हुआ है। अब मेरा स्वीट कॉर्न चिल्ली बन के रेडी हो गया है। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अब मेरा वीडियो को इसी अपना प्यार बरसाते रहें। अब मैं इसको गैस को बंद कर दूँगी और सर्व करूँगी अलग प्लेट में। एक बार ट्राई करके देखें, बहुत ही यम्मी लगती है। देखिए कितना टेस्टी लग रही है देखने में और खाने में भी। मेरे मुंह में तो पानी आ गई है। एक बार ट्राई करके देखें।